आज हम बनाने जा रहे हैं हरमन कार्डन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR133। इस पीस में 2-3 अलग अलग प्रॉब्लम है। सबसे पहला प्रॉब्लम ये है कि इस पीस के अंदर FM मोड में आवाज़ कम आती है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि इस पीस के अंदर सराउंड में आवाज़ नहीं है। और तीसरा प्रॉब्लम ये है कि ये पीस कुछ समय चलने के बाद अपने आप ही इसकी आवाज़ बंद हो जाती है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या इशू है जिस कारणवश ऐसी दिक्कत आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसको पूरी तरीके से खोल रखा है और जो प्रॉब्लम है इसके अंदर नो साउंड का, ये उसका DSP बोर्ड है, इसको हमने निकाल रखा है। इसके कुछ पार्ट्स जो है हम चेक करेंगे। चेक करने के बाद फिर हम देखते हैं आगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके अंदर जितने भी छोटे छोटे पार्ट्स थे वो हमने चेक किए और चेक करने के दौरान अपना ये जो सेक्शन में एक रेजिस्टेंस हमको ख़राब मिला है। आप देख सकते हो इस जगह पे सोल्डर लगा हुआ है। ये वो रेजिस्टेंस है, इसको चेंज किया है। हाई वैल्यू हो गया था, 30 ओम्स की जगह पे 250 ओम्स दिखा रहा था और फिर थोड़ी देर के बाद चेक किया तो 100 ओम्स मेल फंक्शनिंग हाई लो हो रहा था, जिस कारणवश हमने इसको चेक किया है, चेंज किया है। अब हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद देखते हैं। इसमें जो महत्वपूर्ण प्रॉब्लम था वो था कि इसको थोड़ी देर चलने के बाद बंद हो जाती है। उसको सक्सेसफुली सॉल्व कर दिया है और सराउंड लेफ़्ट राइट में आवाज़ नहीं था, वो भी हो गया है और सिस्टम से रिलेटेड फॉल्ट था। और सेकंड अभी बचा है सिर्फ़ और सिर्फ कि FM रेडियो में आवाज़ कम आती है। तो FM रेडियो पे हम काम करेंगे। इसका जो ट्यूनर बॉक्स है उसको हम निकालेंगे और निकालने के बाद फिर क्या करेंगे वो भी हम आपको दिखाते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसका जो है ट्यूनर बॉक्स निकाल रखा है और इस ट्यूनर बॉक्स में जो ये है कॉइल, इसको अभी हम निकालेंगे और निकालने के बाद इसके अंदर के PF को तोड़कर नया PF लगाएंगे। चलिए करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका जो ट्यूनर बॉक्स हमने निकाला है और इसकी वायरिंग भी की है और कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। अगर हम इसके बैक पोर्शन के प्लेट को अगर बाहर निकालते हैं तो इसको बॉडी के थ्रू अर्थिंग देना ज़रूरी है, क्योंकि ये पीछे का जो प्लेट लगता है उससे एक दूसरे से कनेक्टेड होता है। तो ये अर्थिंग लगाना ज़रूरी है अगर आप इसको चालू करना चाहते हैं तो एज इट इज़ पोजीशन में विदाउट प्लेट। और ट्यूनर का जो है ये कॉइल हमने निकाल रखा है और ये कॉइल के पीछे जो PF है इसको हम तोड़ेंगे और तोड़ करके दूसरा लगाएंगे। चलिए करते हैं। अभी आप देख सकते हो मैंने जो है इसके अंदर का जो PF है तोड़ दिया है। अब जो है इसमें इसको हम फिट करेंगे और ऊपर से अलग से PF लगाएंगे। और प्राइज जीतने के लिए WhatsApp ऑन 9512019191 91.1 FM। आप देख सकते हो जैसा कि अपना ये FM ट्यूनर वर्किंग गुड हो गया है और हमने जो है इसके कॉइल के अंदर का PF को तोड़ करके ये PF लगाया है। अभी जो है हम इसको पूरा फिट करेंगे और ये वर्किंग गुड
हो गया है ये कैसे पता चलेगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है स्टीरियो ट्यून्ड लिखकर आ गया, तो आप समझ जाओ कि ये परफेक्ट फ्रीक्वेंसी इसकी मैच हो रही है। और इसको हम ऑटो ट्यूनिंग करेंगे, तो ऑटो ट्यूनिंग करने के बाद ये लॉक होना चाहिए, तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर स्टीरियो ट्यून लॉक हो गया, ये आप देख सकते हो। इसका मतलब है कि इसका जो है फ्रीक्वेंसी एकदम परफेक्ट मैच हो गई है और एफएम भी वर्किंग गुड हो गया है। अब जो है इसको हम फिट करेंगे पूरी तरीके से। फिट करने के बाद फिर जिन हमारे प्रिय मित्र का है उन तक पहुंचाएंगे। फिट होने के बाद पहले चेक करते हैं एक बार। 90s only, सिर्फ 90s only Sundays पर 91.9 FM रेडियो नशा, फिर वही 90s की दीवानगी। तोड़े ये जो है फ्रंट बी है, ये फ्रंट बी जब ये ऑन करेंगे तभी आएगा। ऑल चैनल्स है, सभी चैनल्स में आवाज़ है। अभी हम इसके कुछ इनपुट्स चेक करेंगे। एफएम के ऊपर हमने ज़्यादा देर तक नहीं रखा था सभी चैनलों के ऊपर, कारण कि उधर कुछ गाने बज रहे थे, कॉपीराइट का खतरा रहता है। अभी ये ऑल चैनल वर्किंग गुड है और सभी इनपुट्स में आवाज़ आ रही है। तो अभी हम इसको फिट करेंगे। डायग्राम के हिसाब से इसको अगर हम समझना चाहें तो मैं आपसे डायग्राम के हिसाब से समझा देता हूँ। ये अपना ट्यूनर डायग्राम है और ये जो है अपना आप देख रहे हो एफएम डिटेक्टर का ये अपना कॉइल है और इसके अंदर ये पीएफ लगा हुआ है, आप देख रहे हो। ये पीएफ को तोड़ करके हमने नया लगाना होता है, ये काला पड़ जाता है, जिस कारणवश एफएम में लो साउंड की समस्या आती है अक्सर। ज़्यादातर जितने भी इस तरह के एम्पलीफायर हैं और उसमें बाकी तो सभी ठीक ही है। और दूसरा हमने आपको कुछ समय चलने के बाद इसमें आवाज़ चली जाती थी, उसका हमने फॉल्ट निकाला था एक 33 ओम्स। तो ये जो है अपना डीएसपी सेक्शन है और डीएसपी सेक्शन में आप देख सकते हो यहाँ पर कितने सारे 33 ओम्स के रेजिस्टेंस लगे हुए। ये सभी चेक करना होता है। सभी चेक करने के बाद एक उसमें से रेजिस्टेंस निकला था जो कि हाई हो गया था, 33 ओम्स नहीं दिखा रहा था, ज़्यादा दिखा रहा था, कभी 200 कभी 100 कभी 150 ऐसा। तो इसकी जहाँ तक सवाल है, ये डीएसपी आईसी और जो है इसकी रैम आईसी ये वाली, इन दोनों के बीच में अगर संबंध स्थापित ना हो ठीक से तो ऐसी दिक्कतें आती है।